एक बरसाती शाम छोटा सा कुत्ता ब्रूनो चाय की दुकान के नीचे बैठा कांप रहा था। तभी उसे किसी के रोने की हल्की आवाज सुनाई दी। वो तुरंत उस तरफ भागा और देखा कि एक नन्ही बिल्ली नाले के पास फंसी हुई थी। बारिश तेज थी, लेकिन ब्रूनो ने हिम्मत नहीं हारी। उसने धीरे से बिल्ली को बाहर निकाला और सुरक्षित जगह पर ले आया। ये सब देखकर दुकानदार ने दोनों को अंदर बुलाया, उन्हें सुखाया और खाना दिया। अगले दिन ब्रूनो अब अकेला नहीं था। उसकी बहादुरी ने उसे एक नया घर और एक नया परिवार दे दिया।